कल जब घटना हुई तो आप अंदर थे? यस अंदर है। कैसे हुआ ये पूरा हादसा? ऐसा साउंड आया, आग आया, उतर मालूम, दूसरा कुछ मान नहीं। आवाज आने लगी चीखने चिल्लाने की। हाँ ये कितने बजे घटना है एग्जैक्टली? एक्जैक्टली 9:40। 9:40। अभी आप दोबारा किस लिए आए हैं इधर? हाँ बैग अंदर रखे? बैग में तो मेरा फ़ोन है, बैग सब अंदर ही है। सब अंदर पड़ा हुआ है तो उसको लेने आए हैं। कहाँ रहते हैं सर आप यहाँ पे? हम गूडलूर में रहते हैं। कहाँ पे? गूडलूर। गुडलूर। तो अभी जो एक आपके दोस्त रहे मार्टिन, वो भी अंदर थे उस समय? मान नहीं, वो मान नहीं। मार्टिन, डोमिनिक मार्टिन ने एक वीडियो जारी किया। उन्होंने कहा कि अंदर सभा चल रही थी और जो सभा में जो बातें हो रही थी वो ठीक नहीं हो रही थी। हमको मालूम नहीं है। अच्छा। मुझे पता नहीं। मैडम आप भी थी? आप लोग भी थे? आप लोग का भी सामान अंदर है? आपका भी सामान अंदर है सर? आपका भी सामान अंदर है? सामान अंदर है ना सर? अंदर ना सामना ओके आगता व्हाट्स नेम योर? नेम सेवियर यू आर फ्रॉम कोची? कोची ओके You are inside at the time of. अंडर ओके अंडर ना यस You are हाँ inside. हाँ Okay. So what's happening that time? 9:40 അല്ലേ 42 अचानक धमाका हुआ। അതെ आप कहाँ आगे बैठे थे? എന്താ आप भी थे अंदर? हाँ मैं आप नहीं थे? अंदर है ना, अंदर थे? अंदर थे। तो आपका भी सामान अंदर पड़ा हुआ है? मेरा गाड़ी है, अरे गाड़ी अंदर है? कौन सा कार? कार। तो जो घटना हुई थी, जो ब्लास्ट हुआ था, वो कहाँ पे हुआ था? स्टेज के आसपास हुआ था या कहाँ हुआ था? स्टेज में एक 10 मीटर डिस्टेंस है, लेफ्ट राइट? बिहाइंड द, इन फ्रंट ऑफ द स्टेज। इन फ्रंट ऑफ द स्टेज? हाँ राइट साइड। राइट साइड। आप किधर बैठे थे? जस्ट 4 मीटर डिस्टेंस। 4 मीटर। 4 मीटर तो आपके सामने ब्लास्ट हुआ? ब्लास्ट हुआ। आपने देखा? देखो। आपका नाम क्या है? अरुण। तो ये अरुण थे, और 2-3 लोग थे। ये सब लोग यहाँ पे आए हैं। किसी का सामान पड़ा है, किसी की गाड़ी पड़ी है, और ये जितने लोग आप देख रहे हैं, 3-4 लोग यहाँ पे आए हुए हैं, ये सब के सब उस समय कन्वेंशन हॉल के अंदर थे। अरुण जो यही कोच्चि के रहने वाले हैं, इनकी गाड़ी अंदर रखी हुई है। उनका साफ कहना है कि जब ये घटना हुई तो वो स्टेज से महज 4 मीटर की दूरी पर थे और स्टेज के सामने 1 मिनट के अंतराल में बैक टू बैक एक के बाद एक 3 हमले हुए, 3 धमाके हुए, और उन 3 धमाकों से पूरा कन्वेंशन सेंटर दहल गया और सब बाहर आए। कन्वेंशन सेंटर में उस समय क्या होता, 3 दिन का ये कन्वेंशन था, जिसमें बाइबिल के बारे में पढ़ाया जा रहा था, बताया जा रहा था। उस बाइबिल के बारे में कि बाइबिल में जो चीज़ें हैं उसको आप अपने ऊपर आत्मसात कीजिए, ये बातें कह रहे हैं जो अरुण यहाँ पर कल इस कन्वेंशन सेंटर के अंदर थे। कैमरामैन सुनील पांडे के साथ नीरज पांडे, एबीपी न्यूज़, कोच्चि।